पहले जो मेरे घर में हनी यूज़ हो रहा था, वो कुछ टाइम के बाद मैंने उसमें देखा कि उसमें चीनी जम जाता था। फिर मुझे पता चला कि फॉरएवर कंपनी का जो ये हनी है, ये बिल्कुल नहीं जमता। तो फिर मैंने इसके बारे में थोड़ा-सा सर्च किया। सर्च करने पे मुझे मुझे पता चला कि ये जो फॉरएवर का हनी है, ये बिल्कुल नहीं जमता है। इसका एक भी फीडबैक मैंने नेगेटिव नहीं देखा और मैंने जो हनी मँगवाया, उसमें तुलसी मिक्स है। मतलब इसका टेक्सचर देख रहे हो, कितना एकदम प्रीमियम क्वालिटी का है। और मैंने जब इसे टेस्ट किया तो टेस्ट तो इसका शानदार है सच में। अगर अभी तक आपने इसे ट्राई नहीं किया ना, तो एक बार आप इस हनी को ट्राई करके देखो, आप इसके फ़ैन हो जाओगे। इसे ऑर्डर करने के लिए दिए गए नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।